हाय गाइस। अभी अभी हम जा रहे हैं। आज हमारा आई थिंक चौथा या पांचवा दिन है और हम अभी जा रहे हैं हल्द्वानी शॉपिंग करने, क्योंकि कुछ चीज़ें रह गई हैं लेना। तो आज हम ऐसे ही जाने वाले हैं, तो थोड़ा शॉपिंग वगैरह हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पहाड़ में आसपास कोई शॉप्स नहीं है तो यहाँ पे हम ले नहीं सकते, तो हमें हल्द्वानी जाना पड़ेगा। यहाँ से कुछ है 25-30 किलोमीटर होगा। हम गुनिया लेक के यहाँ साइड में है, तो वहाँ रहते हैं। तो अभी यहाँ से हम जा रहे हैं, आज हल्द्वानी जाएंगे। चलिए आपको मैं हल्द्वानी दिखाता हूँ आज, और हम शॉपिंग वगैरह करेंगे, तो शॉपिंग्स वगैरह। जस्ट रीच, हम लोग हल्द्वानी अभी पहुंच गए हैं और यहाँ पे अभी कार से उतरे हैं। और आप पीछे देखो, ये हमारी कार है। और जस्ट अभी हम यहाँ पे एक कैफ़े टाइप है, पॉट एंड स्टोन करके। तो यहाँ पे अभी अंदर हम जा रहे हैं, थोड़ा नाश्ता वगैरह। सो या मैं आपको कैफ़े दिखाता हूँ। कैफ़े काफ़ी अच्छा है अभी। अभी जस्ट हम निकले हैं वहाँ से, और मतलब अभी थोड़ा जहाँ पे रुके थे कैफ़े में, अभी हमने सब खा लिया है। खा के अभी जस्ट निकले हैं। इसलिए हमारे कार का टायर थोड़ा शायद पंक्चर हो गया है या कुछ हो गया है, उसके लिए भी हम दुकानें ठीक कर रहे हैं। वो अगर मतलब पता नहीं क्या हो रहा है, हवा निकल रहा है, तो इसलिए हम पंचर चेक करवाने आ गए कि यार पंचर हुआ है कि क्या है, पता चल जाएगा। तो अभी वो चेक कर रहे हैं, तो कार में ही बैठो, पूरे अच्छे से चेक कर रहे हैं कि वही कहाँ पंचर है वगैरह, जो भी कीले वीले उसमें है लगे, निकाल रहे हैं क्या सही। सोया पंचर वंचर रोज बन जाएगा, तो फिर हम यहाँ से निकलेंगे हल्द्वानी से। मैं शॉपिंग करना था, लेकिन आसपास सोचा था कुछ लोकल मार्केट मिल जाएगा। लोकल मार्केट नहीं मिला, सब वही ब्रांडेड वाले हैं, वो तो हमें सिटी में मिल जाते हैं यार। मुझे लगा कुछ यहाँ पे लोकल सामान मिल जाएंगे तो शॉपिंग्स हो जाएंगी कुछ, लेकिन लोकल कुछ मिला नहीं। तो कुछ ऑथेंटिक लेने का सोचा था यहाँ पे हल्द्वानी आके, ऑथेंटिक कुछ मिला नहीं। तो फिर चलो कोई नहीं, अभी कभी कहीं और जाएंगे तो वहाँ देख लेंगे, अगर वहाँ मिल रहा होगा तो वहाँ से कुछ ले लेंगे। अभी फ़िलहाल ठीक है। अभी हम आए, अभी हो गया, अभी हम निकलने वाले हैं, दोबारा हम जा रहे हैं अभी वहाँ पे जहाँ से आए थे, गुनिया लेक जा रहे हैं। secret, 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 secret. अरे वो ऐसे बोलता है गुस्सा हो गया।
मुझे भी दिखा निकालते हुए। हाँ हाँ तेरे को भी सर्व कर दूं भाई? हाँ ये तू ही ले ले बहुत फायर का भी लेना। बस सिर्फ मोदी जी की बात नहीं है ना। हाँ अपने इंडिया की भी थोड़ी इज्जत काफी लूज हो गई उस फाइटर में से। वो रिकॉर्ड कर रहे हो नो सेटिंग वेटिंग करके थोड़ा रील भी बनाएंगे। सामने एक फ्रॉड है। हाँ अरे रामगढ़ वाले ने तो दिया था सेकंड वो कैसे जब मैंने कितने बर्बाद कर दिए लोगों को। मैं जनरली बर्बाद करता नहीं। ये तो अब बोला है। इससे पहले भी मेरी आदत थी, कुछ गलत नहीं थी। मतलब मैं तो नहीं चाहती कि